है, देखो एक दिन पहले के खबर का मतलब नहीं जैसा विकास भी है। विकास भैया क्या चीज के लेकर नाराज हो गए? विशाल अरे फोटो तो मोबाइल में नहीं यार, क्या तो करो रे। हेलो सर, हम लोगों ने कुछ दिन पहले हमारी बैच की हम लोग में से कुछ लोगों ने मीडिया को कंप्लेंट किया था कि वो अगर हम लोग का खाना खराब है, ये लोग हमारी कोई बात नहीं सुन रहे हैं। हम लोगों ने कुछ दिन पहले प्रिंसिपल को कंप्लेंट करी थी, उन्होंने नहीं सुना। उसके कुछ दिन पहले डीएस सर को कंप्लेंट करी थी, उन्होंने भी नहीं सुना। हम लोग सीएस सर को भी हम लोगों ने कॉल किया था, उन लोगों भी नहीं सुना। इसलिए हम लोग को मीडिया को कंप्लेंट करनी पड़ी। जब वो लोग आए मीडिया में, जब कंप्लेंट छपी न्यूज़पेपर में, तो प्रिंसिपल सर हमारे आए और उन्होंने बोला कि तुम लोग को ज़्यादा शौक है मीडिया में कंप्लेंट करने का। किसने किया है मीडिया में कंप्लेंट, ये बताओ। अगर हम लोग बताते तो प्रॉब्लम हम ही को होता। और वो फिर जब हम लोग मीडिया में कंप्लेंट कर दिया तो वो हमारे क्लास में आए और हम लोग को बहुत ऐसा टॉर्चर किया जा रहा था कि तुम लोग का जब एग्जाम होगा और प्रैक्टिकल होगा तो हमारे पास मत आना किसी भी चीज़ के लिए, नंबर के लिए या फिर कुछ के लिए। जो मीडिया को बुलाने का सवाल था। अगस्त में सेशन स्टार्ट हुआ था, हम सितंबर में आए तो हमसे मेस चार्ज मांगा गया कि बिना खाए 1 महीना का मेस चार्ज मांगा गया। और बोले कि सर हम 1 महीना खाए नहीं तो हम मेस चार्ज क्यों देंगे? नहीं देना पड़ेगा। क्यों नहीं देगी? तुम देना। इसके लिए इतना ही बात बोलने पर हम लोग मेंटली टॉर्चर करने लिए 5 दिन के लिए क्लास में निष्कासित कर दिया गया। और हमको सॉरी लेटर लिखने के लिए बोला गया कि देखो तुम की टीचर के साथ दुर्व्यवहार किया, जबकि हम ऐसा कुछ किए नहीं। और वो नंदिनी जो है जो सारी इन्फॉर्मेशन देती है उसी के द्वारा वीडियो क्या सब बनाया जाता है। अच्छा, वीडियो शेयर भी किया गया है। शेयर भी किया जाता है। हाँ, शेयर भी किया जाता है। हर चीज का इन्फॉर्मेशन दिया जाता है कि कौन लड़की कब कहाँ गई है, क्या करती है, क्या नहीं, हर चीज के बारे में बताया, एक एक एक्टिविटी बताया जाता है। उनको प्रशासनिक सहयोग नहीं देते हैं और उनके विरुद्ध में तरह तरह के आरोप लगाते हैं या डराते धमकाते हैं। इस पर प्रशासन, अस्पताल प्रशासन इस पर पूरी कार्रवाई करेगी और देखेगी कि इस समस्या का क्या निदान हो सकता है। सर, लोगों का असली वीडियो भी वायरल करने का मामला आ रहा है कि टीचर द्वारा। ये लड़कियों का आरोप है कि असली वीडियो वायरल करने का मामला आ रहा है। ये किनके द्वारा किया जा रहा है, ये जांच का विषय है। अभी प्रारंभिक दौर में हम हैं, अभी इस संबंध में कुछ नहीं कर सकते। अभी ये सूचना मिली थी कि एनएम हॉस्टल की कुछ बच्चियों के द्वारा सदर अस्पताल के गेट को जाम किया गया है और यहाँ पे सिविल सर्जन कार्यालय पर भी हंगामा किया गया है। तो उसके संबंध में जांच के लिए जिला पदाधिकारी के कहने पर यहाँ पर हम उपस्थित हुए हैं। उसमें बच्चियों द्वारा ये बताया गया है कि इनके जो हॉस्टल के प्रिंसिपल और एक टीचर हैं उनके द्वारा हॉस्टल का संचालन अच्छी तरह से नहीं किया जा रहा है। साथ साथ ही जो मेस में जो खाना मिलता है उसकी भी क्वालिटी अच्छी नहीं है और पीने का पानी भी उनको उपलब्ध नहीं कराया जा रहा है, जिसकी वजह से बच्चियों को हॉस्टल में काफ़ी दिक्कत हो रही है। इसको लेकर उनके द्वारा हंगामा किया। इस संबंध में अस्पताल प्रबंधन से बात की जा रही है और जो भी दोषी होंगे और उसमें कार्रवाई भी की जाएगी और साथ साथ हॉस्टल की व्यवस्था में सुधार लाने के लिए प्रयास भी किया जाएगा।